माय हैप्पी बेबीज़ एंड देयर मम्मीज़, कैसे हैं आप सब। जैसे ही वेदर चेंज होता है, सारे के सारे बच्चों के पेरेंट्स की जो मेजर प्रॉब्लम होती है वो ये होती है कि बच्चों को सर्दी ज़ुकाम से कैसे बचाया जाए। तो आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही छोटा सा घरेलू नुस्खा लेकर के आई हूँ, जो मैं अपने 2 साल की बेटी के ऊपर यूज़ करती हूँ। और जब से मैंने ये नुस्खा अपनाया है, मुझे कभी भी टेंशन नहीं होती है वेदर चेंज होने पे कि बच्चों को कहीं सर्दी ज़ुकाम ना हो जाए। तो आइए देखते हैं कि ये नुस्खा कैसे बनाते हैं, और साथ ही साथ छोटी-छोटी बातें जिसको हम अप्लाई करके अपने बच्चों को सर्दी और ज़ुकाम से बचा सकते हैं। उस नुस्खे को जानने से पहले अगर आपने अब तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ ये रेड वाले बटन को देख करके हिट कर देना। साथ ही टिंग टिंग जो बेल आइकॉन है उसको भी क्लिक कर देना। लाइक कर दीजिएगा मेरे इस वीडियो को, और साथ ही रेफरेंस में अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कर दीजिएगा। तो आइए देखते हैं कि ये नुस्खा कैसे बनाते हैं। ये ऑयल बनाने के लिए हमें ज़रूरत है सरसों के तेल की। सरसों का तेल इसलिए क्योंकि उसकी तासीर गर्म होती है और सर्दियों में इससे मालिश करना बहुत अच्छा होता है। और इस ठंडे तेल में ही हम अजवाइन ऐड कर देंगे। इस तेल में आप 4 से 5 चम्मच अजवाइन ऐड करिए, जितना आप ऑयल ले रहे हैं। फिर ठंडे तेल में जब अजवाइन मिक्स कर लेंगे, फिर हम बिल्कुल डिम फ्लेम के ऊपर इस तेल को उबलने के लिए चढ़ा देंगे। और ये देखिए 2 से 3 मिनट में ही हमारा तेल उबलना स्टार्ट कर दिया है। और कुछ देर बाद ये ऐसा दिखेगा। हमें बहुत ज़्यादा काला नहीं करना है अजवाइन, सिर्फ ब्राउन अजवाइन रखनी है, ताकि उसका सारा अर्क चला जाए तेल के अंदर। और बस ये हमारा तेल बन गया है। अब हम अपनी गैस बंद करेंगे और तेल को थोड़ा सा ठंडा होने देंगे और उसे स्ट्रेन करके अपने पास सेव कर लेंगे। ये सो फ्रेंड्स, आप इस ऑयल को इस तरीके के बॉटल में सेव करके रख लीजिए, ताकि आप फर्दर इसको यूज़ कर सकते हैं। इसको आप यूज़ करिए आराम से। बस जब भी आप अप्लाई करें इसको अपने बेबी के ऊपर, तो हल्का सा गुनगुना कर लें, ताकि आपका बेबी कंफर्टेबल फील करे। इसको अप्लाई कैसे करना है? इसको अप्लाई करने के लिए आप 12 महीने इस ऑयल को अपने बच्चों के ऊपर अप्लाई करिए। अब आप कहेंगे कि 12 महीने गर्मियों में हम कैसे यूज़ करेंगे इस ऑयल को? तो आप गर्मियों में जून या मई जून के जो महीने होते हैं, उसमें आप अपने बच्चों को ये जब ऑयल लगाएं, तो आपको पता है कि आप जब फ़ैन चलाते हैं या एसी चलाते हैं, तो बेबीज़ यूजुअली कपड़ों को ओढ़ते नहीं हैं, या फिर वो ठीक से सोते नहीं हैं रैप होकर के। तो इसलिए उनके शरीर को नॉर्मल टेम्परेचर देने की ज़रूरत होती है। इसलिए आप गर्मियों में भी ये ऑयल उनको अप्लाई करें। इसको अप्लाई करने का सबसे बेस्ट तरीका है कि आप अपने बच्चों के तलवों में, पैरों के तलवों में और हाथों के तलवों में इसको अप्लाई करें और छोड़ दें। सेकंड, ये आपके बच्चों की कंजेटिव नोज़ को भी फ्री करेगा। किस तरीके से? आप जब भी उसको मसाज करें या फिर जब आप अप्लाई करें, जब जगा हो बच्चा, तो आप अपनी हैंड पे ये ऑयल ले करके और सिर्फ उसके नोज़ पे आपको टच कराना है। ऐसा नहीं कि डाल दीजिएगा। रीज़न ये होता है कि बच्चों की नाक बहुत छोटी होती है, तो पता नहीं कितना अमाउंट बच्चों की बॉडी में नोज़ में चला जाए और वो सफोकेट कर जाए। तो इसलिए आपको सिर्फ डिप करनी है अपने फिंगर्स को ऑयल में, और फिर बच्चों की नोज़ पे इसको टच करा देना है हल्का सा। बाकी जो नोज़ के हेयर्स होते हैं, वो कैपिलरी एक्शन के थ्रू ये ऑयल को अंदर तक पहुंचा देंगे, जिसकी वजह से उनकी ब्रीथिंग या फिर जो एयर पाइप होती है उसमें गर्माहट बनी रहती है। सेकेंड थिंग, आपको क्या करना है कि ये एरिया जो होता है, इस पे भी आप उसके ये ऑयल लगा दीजिए बच्चों के सोते टाइम, ताकि जब वो सांस लें तो ये जो गर्माहट है इस तेल की, वो उनके अंदर तक पहुँचे। थर्ड, अगर सर्दियों के टाइम में आप ये ऑयल यूज़ कर रहे हैं, तो आप इस ऑयल को बच्चों की पीठ पे और सीने पे भी ज़रूर अप्लाई करिए। उससे क्या होगा कि बच्चों को गर्माहट मिलेगी। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, सर्दियों में बच्चों को मोटे मोटे कपड़े पहनाने से बेटर है कि आप उनको लेयर्स में कपड़े पहनाएं। कम पहनाएं बट लेयर्स में पहनाएं। उससे क्या होता है, बच्चों के शरीर की जो गर्माहट होती है वो बनी रहती है। इसके अलावा और जो छोटी छोटी चीज़ें हैं, उनमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि अगर आपका बच्चा छोटा है और आप भी अगर कोल्ड एंड कफ से सफ़र कर रही हैं, तो ब्रेस्ट फीडिंग कराना बिल्कुल भी बंद मत करिए, क्योंकि ब्रेस्ट फीडिंग के थ्रू बच्चों की बॉडी में ऐसी एंटीबॉडीज़ पहुंचती हैं जो कि उनको फाइट करने के लिए स्ट्रॉन्ग बनाती हैं। सेकेंड चीज़, आप बच्चों को स्टीम ज़रूर दिया करें। स्टीम देने से क्या होता है कि उनकी जो कंजेशन होती है या कफ बन रहा होता है बॉडी में, वो बंद हो जाता है। स्टीम देने के लिए 200-250 का स्टीमर मिलता है मार्केट में, आप वो लेकर के आए और जब बच्चा सो रहा हो तो उसके आसपास उसको चला दीजिए। 10 से 15 मिनट तक चलाइए और फिर बंद कर दीजिए। उतनी स्टीम बच्चों के लिए काफ़ी है। थर्ड इम्पॉर्टेंट चीज़ कि आप इस ऑयल से बच्चों को रेगुलर मसाज दीजिए। रेगुलर मसाज करने से उनकी बॉडी में
कभी भी कफ की प्रॉब्लम नहीं होगी। जब भी आपका बच्चा सर्दी जुकाम से परेशान हो या फिर वेदर चेंज होने वाला हो तो आप पहले से ही तैयार रहें ताकि बच्चों को डॉक्टर के पास ले जाने की ज़रूरत ना हो, क्योंकि हमें बिल्कुल भी नहीं पसंद कि हम बच्चों को बहुत ही छोटी एज से एंटीबायोटिक या मेडिसिन देना स्टार्ट कर दें। तो जब भी आपके बच्चों को सीज़न चेंज होने पे या नॉर्मल केसेस में सर्दी ज़ुकाम की प्रॉब्लम हो, तो जैसे हम ठीक होते हैं, क्या होता है जब हमें सर्दी ज़ुकाम होती है तो स्टार्टिंग में हम मेडिसिन तो नहीं लेते, हम पहले होम रेमेडीज़ स्टार्ट करते हैं, गर्म पानी पीना स्टार्ट करते हैं, नमक पानी से गलाला करना स्टार्ट करते हैं, जिंजर का इंटेक करते हैं। तो इसी तरीके से आप बच्चों को भी छोटी छोटी होम रेमेडीज़ देना स्टार्ट करिए, और उसके बाद अगर वो क्योर नहीं हो रहा है उनकी प्रॉब्लम, तब आप उसको डॉक्टर के पास ले जाएं। बट प्लीज़ आप 1 साल से छोटे बच्चों को हनी मत दीजिएगा, 1 साल से छोटे बच्चों को हनी देना सेफ़ नहीं है। सो गाइज़, आप इस तरीके से अलर्ट रहें बच्चों को पहले से ही आप इस तरीके से अलर्ट रहें और अपने बच्चों की केयर करें। और ऑल माय ब्यूटीफुल बेबीज़ बी हेल्दी। और फ्रेंड्स, सब्सक्राइब कर लें मेरे इस चैनल को, और रेफरेंस में अपने फ्रेंड्स को भी ये वीडियो शेयर करें। आपको मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ऑल माय हैप्पी बेबीज़ एंड ममास, टेक केयर ऑफ़ योरसेल्फ।